Hello students, very good evening. I hope all are fine. As you know, already started the chapter number 2, acid, base and salt. This chapter is related to the class 10 CBSE board and cover the many topics like indicator, what is acid and types of the acid like organic acid and inorganic acid. Today will be start the chemical properties of the acid, because yesterday already covered the physical property of the acid. So let's start the chemical properties of acid. You can write down in your notebook chemical properties of acid. आज हम लोग स्टूडेंट्स पढ़ेंगे केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ एसिड। कल हमने फिजिकल प्रॉपर्टीज पढ़ लिया था, बहुत सारी बातें पढ़ लिया था। आपको जो भी वीडियोस इसके चैप्टर 2 के इंडिकेटर के बारे में देखने हैं या फिजिकल प्रॉपर्टीज के बारे में और टाइप्स ऑफ एसिड्स के बारे में देखने हैं तो आपको जाना पड़ेगा प्लेलिस्ट क्लास 10 केमिस्ट्री करके एक प्लेलिस्ट बनाया, वहाँ पे जाएंगे तो सारे वीडियोज आपको मिल जाएंगे, वहाँ से आप सभी देख सकते हैं। और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को शेयर लाइक कीजिए और कोई भी समस्या है तो कमेंट कीजिए। कोई भी डाउट आता है किसी वीडियोज़ में तो आप कमेंट कर सकते हैं, आप व्हाट्सअप कर सकते हैं, आप टेलीग्राम पे ग्रुप में जुड़ सकते हैं, वहाँ भी बात कर सकते हैं, तो आप ऐसा कर सकते हैं, ठीक है। और किसी टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं, जैसे चैप्टर नंबर 1 हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं, तो चैप्टर नंबर 1 पे जाइए और उसको देखिए और कोई डाउट हो तो कमेंट करके आप बात कर सकते हैं, पूछ सकते हैं। आज हम लोग देखने वाले हैं केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ एसिड। एसिड का क्या केमिकल प्रॉपर्टीज होता है, तो फर्स्ट हमारा टॉपिक होगा इसमें रिएक्शन विद द मेटल। आपका फर्स्ट टॉपिक डाल लीजिए आप लोग केमिकल प्रॉपर्टीज में रिएक्शन विथ द मेटल, यानी कि एसिड जब मेटल के साथ रिएक्ट करता है तो क्या होता है, आज हम लोग देखने वाले हैं। चलिए यहाँ से शुरू कर लेते हैं। देखिए, जब एसिड कोई भी एसिड जब मेटल से रिएक्ट करता है, एसिड जब मेटल से रिएक्ट करेगा तो क्या बनाएगा, आपको मिलेगा आपको सॉल्ट प्लस हाइड्रोजन गैस। Okay students, we are going to study about the reaction with the metal. Okay, when acid will be react with the metal and product will be formed salts and hydrogen gas, यानी जब एसिड और मेटल रिएक्ट करता है तो सॉल्ट और हाइड्रोजन गैस बनता है। आइए कुछ एग्जांपल्स हम लोग लेते हैं और इसको हम लोग डिफाइन कर देते हैं। चलिए एक मेटल हम लोग ले लेते हैं, जिंक मेटल ले लेते हैं, ठीक है। जिंक मेटल, जिंक क्या है, एक मेटल है स्टूडेंट्स। जब जिंक मेटल को हम लोग हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ रिएक्ट कराएंगे, जब जिंक मेटल को हम लोग हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ रिएक्ट कराएंगे तो क्या फॉर्मेशन होगा, ये आप बता दीजिए। ये रिएक्शंस मैंने ऑलरेडी करा चुके हैं, तो आप वहां से देख सकते हैं। देखिए, जब जिंक और हाइड्रोक्लोरिक एसिड आपका रिएक्ट करेगा तो यहाँ बनाएगा ZnCl2, जिंक क्लोराइड और हाइड्रोजन गैस निकल जाएगा। केमिकल इक्वेशन को बैलेंस करने के लिए मैंने सिखाया था, वहां से कर लीजिएगा। यहाँ पे 2 लगा देंगे तो आपका एक इक्वेशन बैलेंस हो जाएगा, ठीक है स्टूडेंट्स। तो ऐसे आप कर सकते हैं, बहुत सारा एग्जांपल दे सकते हैं। आइए यहाँ पे एक और एग्जांपल ले लेते हैं। देखिए अगेन देख लीजिए, व्हेन जिंक रिएक्ट विद द हाइड्रोक्लोरिक एसिड एंड फॉर्मेड न्यू सब्सटेंस जिंक क्लोराइड एंड हाइड्रोजन गैस। Okay, this is the reaction of the acid and metal. Okay, second reaction, you can see second reaction when you can take zinc and react with the H2SO4, that means sulfuric acid, and formate ZnSO4 zinc sulfate and release hydrogen gas. Okay, this is the reaction of the acid with the metal. Okay, you can write here solid because zinc is a solid. Okay, H2SO4 is the aqueous and ZnSO4 also this is the aqueous and this is the gas.
ओके, आप देखिए ऐसा लिखना है आपको, इक्वेशन को अच्छे से इन्फॉर्म करने के लिए लिखना पड़ता है। यहाँ पे जिंक सॉलिड है, लिक्विड है, गैस है। H2SO4 क्या है, एक्वस मीडियम में है। एक्वस मीडियम मतलब एसिड के साथ पानी भी मिलाया गया है, वाटर भी मिलाया गया, इसलिए यहाँ पे एक्वस लिख रहे हैं। वहाँ यहाँ भी है जिंक सल्फेट जब बना है, इसको लिख लीजिए, अच्छे से लिख लीजिए। ये जिंक है, ये सल्फ्यूरिक एसिड है, क्या है, ऐसे लिख लीजिए, सल्फ्यूरिक एसिड, जिंक सल्फेट, दिस इज द जिंक सल्फेट एंड दिस इज द हाइड्रोजन गैस। यहाँ पे हाइड्रोजन गैस क्या हो रहा है, रिलीज हो रहा है, निकल रहा है। ठीक है, तो ये दो रिएक्शंस मैंने बताए आपके। जिंक एक मेटल है, एक बार हाइड्रोक्लोरिक एसिड से रिएक्ट किया तो ये चीजें बनी, जिंक क्लोराइड, और H2SO4 से रिएक्ट किया तो क्या बनाया, जिंक सल्फेट, और आपका हाइड्रोजन गैस यहाँ पे निकलेगा। जब ये हमेशा याद रखिएगा आपको क्या बनेगा, एसिड और मेटल। यहाँ पे देख लीजिए, जब भी रिएक्ट करेंगे एसिड जब मेटल के साथ रिएक्ट करेगा तो हमेशा सॉल्ट बनेगा और हाइड्रोजन गैस निकलेगी। ठीक है, तो जिंक क्लोराइड भी सॉल्ट है, जिंक सल्फेट भी सॉल्ट है, और हाइड्रोजन गैस यहाँ पे देखिए रिलीज हो रही है। ठीक है, तो ये हो गया। और भी एग्जाम्पल हम लोग ले सकते हैं। चलिए एक और एग्जाम्पल मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। इसे आप लोग स्क्रीनशॉट लेना है तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, राइट डाउन करना है तो राइट डाउन कर लीजिए। मैं थोड़ा सा 2 सेकेंड का आपको टाइम दिए दे रहा हूं। ठीक है, चलिए यहाँ पे इसको इरेज करते हैं हम लोग। ओके स्टूडेंट्स, यू कैन टेक अनदर एग्जाम्पल, मैग्नीशियम एंड रिएक्ट विद द H2SO4. This is the aqueous medium. After the reaction it will make new substance, magnesium sulfate, and release the hydrogen gas. Okay students, this is the magnesium sulfate. If you want you can write down magnesium sulfate. अब देखिए मैं बार बार नहीं लिखूंगा, एक बार मैंने इसको लिख दिया था, H2SO4 है आपका, सल्फ्यूरिक एसिड बोलते हैं, मैग्नीशियम इसको लिख लीजिएगा। ये ऐसे रिएक्शंस करता है तो ये बन जाता है। यहाँ पे देखिए सॉल्ट है और हाइड्रोजन गैस निकल रहा है। एक और रिएक्शंस आप चाहें तो यहाँ पे ले सकते हैं। चलिए देखिए यहाँ पे आप देखिए एक रिएक्शन मैं ले रहा हूँ, काफ़ी इंपॉर्टेंट है और कन्फ्यूजिंग है आप लोगों के लिए। ठीक है, यहाँ पे देखिए आप एक हम लोग लेते हैं क्या, सिल्वर, और ये सिल्वर आपका H2SO4 से रिएक्ट कराएंगे। किससे रिएक्ट कराएंगे, H2SO4 से। जब ये रिएक्ट करेगा तो क्या होगा, नो रिएक्शन। इसका मतलब समझ रहे हो आप, नहीं समझ रहे हो तो आइए देखते हैं। नो रिएक्शन मैं क्यों लिख रहा हूँ, यहाँ पे मैं इसको मिटाते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, इसको मिटा देते हैं, इरेज कर देते हैं। और एक बार इस रिएक्शन को मैंने आपको रिएक्टिव सीरीज मैंने एक बताया था आपको स्टूडेंट्स, रिएक्टिव सीरीज मैंने एक बताया था, मतलब कि एक रिएक्टिव सीरीज मैंने फर्स्ट चैप्टर में मैंने बताया था। यदि याद होगा तो, नहीं तो देख लीजिए, मैं इसको डिफाइन कर दे रहा हूं। देखिए यहाँ पे सोडियम, पोटेशियम, सोडियम, कैल्शियम, मैग्नीशियम, एल्युमिनियम, जिंक, Fe, मैंने ऐसे याद किया इसको, KNCM याद किया, फिर एल्युमिनियम, ए और फर्स्ट लेटर और लास्ट लेटर, एल्युमिनियम और जिंक। फिर से मैंने ऐसे याद किए हैं, लोहा, टीन, सीसा, ऐसे मैं याद किए हैं। पीवी यहाँ पे आता है जो कि लेड है, इसको सीसा बोलते हैं। लोहा, टीन, सीसा, उसके बाद हाइड्रोजन, उसके बाद आपका आ जाता है, हाइड्रोजन के बाद आएगा स्टूडेंट्स कॉपर के बाद आएगा आपका मरकरी, फिर आपका सिल्वर, फिर आपका गोल्ड Au, और फिर आपका आ जाएगा आपका प्लेटिनम, और ये सब आते हैं। ये है आपका रिएक्टिव सीरीज। कौन सा, डिक्रीजिंग ऑर्डर में। डिक्रीजिंग ऑर्डर में सबसे ज्यादा रिएक्टिव कैल्शियम है, उससे सबसे ज्यादा रिएक्टिव पोटेशियम है। पोटेशियम से कम रिएक्टिव कौन सा, सोडियम है। सोडियम से कम रिएक्टिव कैल्शियम है। कैल्शियम से कम रिएक्टिव मैग्नीशियम है, घटते क्रम में है। एल्युमिनियम इन सबसे ज़्यादा कम रिएक्टिव है। इन सबसे कम जो है जिंक रिएक्टिव है। सबसे कम जो है इन ऊपर वालों से आपका कौन सा है, आयरन रिएक्टिव है। और टीन जो है आपका, ये जो टीन इसको बोलते हैं,
ये इन सबसे जो है कम रिएक्टिव है, और शीशा जो है इन सबसे कम रिएक्टिव है। हाइड्रोजन जो है ऊपर वाले हाइड्रोजन से हाइड्रोजन यहाँ पे है तो देखिए हाइड्रोजन ऊपर वाले जितने भी हैं सब ज़्यादा रिएक्टिव है हाइड्रोजन से, और हाइड्रोजन किससे ज़्यादा रिएक्टिव है आपका कॉपर से। कॉपर जो है किसके इन सबसे ऐसे जो है घटते क्रम में है। यहाँ पे देखिए यहाँ पे क्या है सिल्वर की हम लोग बात करें तो सिल्वर क्या है दोस्तों स्टूडेंट, देखिए सिल्वर क्या है आपका क्या है लेस रिएक्टिव है इन सबसे मतलब कि सिल्वर, ये जो सिल्वर यहाँ पे मैंने लिखा है, ये जो सिल्वर है यहाँ पे देखिए मैंने ऐसे कर दिया, देखिए ये जो सिल्वर है यहाँ पे सिल्वर से ऊपर, सिल्वर के ऊपर जितने भी ये सब ज़्यादा रिएक्टिव हैं सिल्वर से, यानी सिल्वर जो है कम रिएक्टिव है, सिल्वर कम रिएक्टिव है इन सब से। तो यहाँ पे देखिए सिल्वर क्या है डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन मैंने पढ़ाया था आपको फर्स्ट चैप्टर में, तो वहाँ से आपको याद होगा सिल्वर जो है यहाँ पे हाइड्रोजन को रिप्लेस नहीं कर पाएगा। क्यों नहीं कर पाएगा, क्योंकि सिल्वर जो है कम रिएक्टिव है, लेस रिएक्टिव है कंपेयर टू द हाइड्रोजन। ओके स्टूडेंट्स, इसलिए यहाँ पे रिएक्शंस नहीं होगा। जब सिल्वर इसको रिप्लेस ही नहीं कर पाएगा तो हाइड्रोजन यहाँ से रिमूव नहीं होगा, रिमूव जब हाइड्रोजन नहीं होगा तो रिएक्शंस नहीं होगा। यदि यहाँ पे कुछ और होता, जैसे यहाँ पे हम लोग पहले एक रिएक्शन मैंने आपको कराया था Mg + H2SO4, अभी मैं कराया था तो मैंने क्या बोला MgSO4 बन गया और यहाँ पे हाइड्रोजन गैस निकल गई। मेटल में ऐसे होता है, सॉल्ट बनता है और हाइड्रोजन गैस निकलती है। तो यहाँ पे Mg जो है H2 को क्या किया है रिप्लेस किया है, तभी ये इससे बाहर हो गया है और SO4 और ये जो है आपका रिएक्ट कर गए हैं। क्यों किए हैं देखिए यहाँ पे हाइड्रोजन यहाँ पे है, हाइड्रोजन से ज़्यादा रिएक्टिव कहाँ पे है मैग्नीशियम है, इसलिए यानी हाइड्रोजन के ऊपर जितने भी ये सारे हैं एलिमेंट हैं सारे जो है आपका हाइड्रोजन को रिमूव कर देंगे और वो रिएक्ट कर जाएंगे। यहाँ पे जितने भी मेटल हैं कोई भी यहाँ पे रखेंगे तो H2 को हाइड्रोजन को रिमूव करेगा और सल्फेट से रिएक्शन कर जाएगा। यहाँ पे सिल्वर रिएक्ट नहीं कर रहा है क्योंकि सिल्वर जो है कम रिएक्टिव है। आप ऐसे बोल सकते हैं किसी के पास ज़्यादा पावर है, किसी के पास कम पावर है, यानी सिल्वर के पास कम पावर है और हाइड्रोजन के पास यहाँ पे ज़्यादा पावर है। तो हाइड्रोजन ज़्यादा शक्तिशाली है और सिल्वर क्या है कम शक्तिशाली है, ऐसे भी समझ सकते हैं। तो कम शक्तिशाली है, कम पावर है, तो ज़्यादा पावर वाले को हटा नहीं सकता है, इसीलिए यहाँ पे रिएक्शंस नहीं होगा, इसलिए यहाँ पे नो रिएक्शंस मैंने लिखे। ऐसा जब भी जो भी हाइड्रोजन के नीचे वाले यहाँ पे रखेंगे तो नो रिएक्शन ही होगा, कोई रिएक्शन नहीं होगा। तो ऐसा करते हैं आप लोग समझ गए होंगे, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे समझ गए होंगे, ये आपका रिएक्शन समझ गए होंगे, तो ये रिएक्टिव सीरीज भी याद कर लीजिएगा। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे एक आप ये जो मैं पढ़ा रहा हूँ इसमें एक आपको डायग्राम मिलेगा एनसीईआरटी में, उसको जो है आप लोग डायग्राम को ड्रॉ कर लीजिएगा नोट्स में। आपका मैं पेज नंबर बता रहा हूँ, पेज नंबर 19 एनसीईआरटी का पेज नंबर 90 पे एक डायग्राम है, उसको आप लोग क्या करेंगे एनसीईआरटी कि पेज नंबर 90 पे एक डायग्राम, उसको क्या करेंगे आप लोग बना लेंगे इन सारे रिएक्शन के साथ, ठीक है। और वहाँ पे जिंक और H2SO4 का में भी दिया है रिएक्शन, तो उसी के अकॉर्डिंग बना लीजिएगा उसको, ठीक है। यहाँ पे ये हो गया। अब देखिए आप चाहें तो और एक एग्जांपल मैं यहाँ पे दे के एंड करता हूँ इस चैप्टर को। सोडियम मान लीजिए यहाँ पे एक क्या है मेटल है, सोडियम कहाँ पे है देखिए यहाँ पे सोडियम है रिएक्टिव सीरीज में, और मान लीजिए एक किससे रिएक्ट कर गया H2SO4 से, सल्फ्यूरिक एसिड से रिएक्ट कर गया। यहाँ पे ऐसे आप लोग लिखा कीजिए, तभी जाके रिएक्शन जो है कंप्लीट होता है, सॉलिड है। जब ये रिएक्शंस करेगा तो क्या बनेगा Na2SO4 सोडियम सल्फेट और हाइड्रोजन गैस यहाँ पे निकल जाएगा। ये भी क्या है एक्वस मीडियम, यहाँ भी देखिए इसको लिखिएगा जरूर क्योंकि आप चैप्टर फर्स्ट पढ़ चुके हैं और वहाँ पे बताया गया होगा आपको Na2SO4 और ये आपका क्या एक्वस मीडियम है और यहाँ पे हाइड्रोजन गैस रिलीज हो रहा है और ये कौन सा है गैस, जी लिख देंगे तो गैस हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे मैंने बताए नहीं होंगे तो जान लीजिए, जो सॉलिड होता है उसको एस में ब्रैकेट में लगा देते हैं। एक्वस मीडियम मतलब सल्फ्यूरिक एसिड जो है इसमें पानी मिला है इसलिए एक्यू लगा है, जिसका मतलब होता है एक्वस, और यहाँ पे गैस है हाइड्रोजन गैस इसलिए जी करके ब्रैकेट में लगा है, ठीक है। तो ये देख लीजिए यहाँ पे देखिए सोडियम ज्यादा रिएक्टिव है किससे, हाइड्रोजन से, यानी सोडियम के पास ज्यादा पावर है किससे, हाइड्रोजन से। यहाँ पे सोडियम ज्यादा शक्तिशाली है, हाइड्रोजन यहाँ पे क्या है कम शक्तिशाली है। तो सोडियम जब ज्यादा शक्तिशाली है तो हाइड्रोजन को यहाँ से भगा देगा और खुद जो है इसके साथ जो है रिएक्ट कर जाएगा, फ्रेंडशिप कर लेगा इसके साथ। किसके साथ, सोडियम जो है SO4 जो है इसको सल्फेट बोलते हैं, इसके साथ क्या करेगा फ्रेंडशिप कर लेगा और हाइड्रोजन को हटा देगा।
है कि नहीं। आप रियल लाइफ में भी देख सकते हैं, जो ज़्यादा शक्तिशाली होता है वो क्या करता है, कम जो शक्तिशाली वाले को भगा देता है, जो कम पावर वाले को भगा देता है। वहाँ यहाँ भी वैसे ही सेम है। इसके पास क्या है, आपका सोडियम के पास क्या है, ज़्यादा पावर है। क्या है, ज़्यादा पावर है, हाई पावर है। ये क्या है, इसके पास हाई पावर है। और यहाँ पे हाइड्रोजन के पास क्या है, लेस पावर है, कम पावर है। ठीक है, तो जब ये ज़्यादा पावर है इसके पास, सोडियम के पास जब ज़्यादा पावर है तो लेस पावर वाले को बोलेगा भाग जाओ यहाँ से, और इसको भगा देगा और खुद सल्फेट के साथ क्या करेगा, दोस्ती कर लिया। यहाँ पे देख लीजिए, दोस्ती कर लिया और हाइड्रोजन को यहाँ से निकाल दिया। ऐसे भी आप समझ सकते हैं। ये रिएक्टिव ऑर्डर भी याद कर लीजिएगा। तो हाइड्रोजन के ऊपर जितने हैं वो सारे जो है हाइड्रोजन से ज़्यादा पावर रखते हैं और हाइड्रोजन को हटाते हैं, और नीचे वाले को लेंगे। तो अभी मैंने जैसे सिल्वर लिया था तो रिएक्शन नो रिएक्शन मैंने लिखा था क्योंकि वो कम पावर हो जाता। ठीक है, तो ये जो है रिएक्शन कंप्लीट हो गया। इतने सारे एग्जाम्पल्स आप लोग नोट्स में मेंशन करेंगे और सबको उसको कर लेंगे। एक मैं नोट करके लिखवा दे रहा हूँ। जब ये सारे हाइड्रोजन गैस, मान लीजिए मैंने एक रिएक्शन लिया था ZnH2SO4 और यहाँ पे बना था क्या, ZnSO4 और यहाँ पे हाइड्रोजन गैस निकला था। जब ये आप एक NCERT को बुक में देखेंगे जो डायग्राम बनाया है, जहाँ से हाइड्रोजन जैसे जो है बॉक्स में बनाया है, यहाँ पे एक कैंडल जला देंगे। यहाँ पे एक कैंडल मान लीजिए जला दिए, तो यहाँ से हाइड्रोजन गैस जो है जलने लगेगा पॉप की साउंड में। किस साउंड में जलेगा, पॉप, पॉप की साउंड में। ऐसे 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 करके जो है ये हाइड्रोजन गैस यहाँ पे जलेगा। ये भी आपको ध्यान में रख लेना है। ठीक है, तो मैक्सिमम चीज़ हम लोग कंप्लीट कर ली है। एक और चीज़ मैंने आपको बताना है, इसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके रेगुलर लाइफ से। देखिए, जब ये आपका कभी भी एसिड को आपको मेटल के बर्तन में नहीं रखना है। क्यों नहीं रखना है, मेटल के यूटेंसिल्स में यानी बर्तन में नहीं रखना चाहिए, क्योंकि आप लोग देख ही रहे हैं कि मेटल क्या कर रहा है। मेटल जो है आपका एसिड के साथ क्या कर जा रहा है, रिएक्ट कर जा रहा है और सॉल्ट बना ले रहा है, और यहाँ पे हाइड्रोजन गैस जो है निकाल रहा है। तो आप जब भी कोई भी एसिड को आप रख देंगे मेटल में तो ऐसा रिएक्शंस कर देगा जो कि आपके हेल्थ के लिए नुकसानदायक होगा। तो जैसे एसिड के समान, जैसे कर्ड हो गया, दही हो गया, और अदर फूड स्टफ्स हो गया, दही हो गया, या कोई भी फूड जिसमें एसिड हो, उसको कभी मेटल के बर्तन में नहीं रखना चाहिए। जैसे आपका कर्ड हो गया, विनेगर हो गया, लेमन का जूस हो गया, ऑरेंज का जूस हो गया, और यहाँ पे इन सारी चीज़ों को आपको मेटल के बर्तन में नहीं रखना चाहिए, कॉपर के बर्तन में नहीं रखना चाहिए। आपका इसके अलावा ब्रास के बर्तन में नहीं रखना चाहिए। कॉपर के बर्तन, ब्रास के बर्तन में आपको एसिड को नहीं रखना चाहिए। यदि आप रखेंगे तो रिएक्ट करके ये सारे रिएक्शंस करेगा और आपके हेल्थ के लिए ये जो कंपाउंड बन रहे हैं वो काफ़ी जो है डेंजरस हो सकते हैं आपके हेल्थ के लिए। तो आपको ध्यान रखना है, जिस भी फूड में आपको ध्यान रखिए, जिस भी फूड में आपका एसिड हो उस फूड को मेटल के साथ नहीं रखना है, नहीं तो आपको काफ़ी नुकसान करेगा आपके हेल्थ के लिए। जैसे आपका कॉपर का बर्तन हो गया, आयरन का बर्तन हो गया, या आपका ब्रास का बर्तन हो गया। इस तरह के जितने भी बर्तन है उसमें आपका लेमन जूस, ऑरेंज जूस, आपका दही हो गया, इसके अलावा आपका ऑरेंज जूस, ये सारी चीज़ें, विनेगर, ये सारी चीज़ें नहीं रखनी है। ऐसा करेंगे तो रिएक्ट कर जाएगा, सॉल्ट और हाइड्रोजन गैस वहाँ पे रिएक्ट बना लेगा और आप खाएंगे तो आपके लिए काफ़ी नुकसानदायक हो सकता है। तो इस बार इसको ध्यान रखिए। चलिए मैं एक वीडियो को समराइज कर देता हूँ एक बार, मैंने क्या क्या पढ़ाया है आपको। तो मैंने आपको पढ़ाया मैंने पढ़ाया आपका केमिकल प्रॉपर्टीज़ पढ़ाया। केमिकल प्रॉपर्टीज़ में मैंने पढ़ाया कि मेटल और एसिड जब रिएक्ट करते हैं तो आपका बना लेते हैं आपका सॉल्ट और हाइड्रोजन गैस निकाल देते हैं। इसमें मैंने बहुत सारे आपको एग्जाम्पल दिए, ठीक है, और एग्जाम्पल दिए उसके बाद मैंने एक रिएक्टिव सीरीज बताया, इसको याद कर लीजिएगा। साथ ही साथ में मैंने बताया कि जब ये हाइड्रोजन गैस जो यहाँ पे निकल रही है, ये हाइड्रोजन गैस क्या करेगा, पॉप के साउंड में जलता है जब वहाँ पे कोई भी कैंडल वगैरह जलाएंगे। तो इसके अलावा मैंने बताया कि किसी भी एसिड को आपको जो है कि मेटल वाले बर्तन में नहीं रखना है जो कि एसिड के साथ रिएक्ट करते हैं। एसिड के साथ रिएक्ट करेंगे वो आपका रिएक्शंस कर जाएंगे ऐसा वाला, और जो जब आप वो खाएंगे तो आपको आपके हेल्थ के लिए काफ़ी जो है हार्मफुल होगा। जैसे कि कर्ड हो गया, दही हो गया, लेमन जिसको बोलते हैं आप, ऑरेंज जूस बोलते हैं, विनेगर बोलते हैं, इस तरह के जितने भी चीज़ें हैं, सब्सटेंस है, आपको मेटल के साथ नहीं रखना है, नहीं तो आपके फूड के रूप में आपके अंदर जाएगा, बॉडी में हार्मफुल होगा, डेंजरस होगा। चलिए यहीं पे बताना है। नेक्स्ट टॉपिक में हम लोग फिर से मिलेंगे, एसिड रिएक्ट विद द
कार्बोनेट्स एंड हाइड्रोजन कार्बोनेट्स। और आप लोगों से रिक्वेस्ट है, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत कर लीजिए। और मेरे से इंस्टाग्राम पे जुड़ना है तो यहाँ पे टाइप कर लीजिए @साइंस संदीप। जो ही आप टाइप करेंगे साइंस संदीप, इंस्टाग्राम आईडी आ जाएगा, वहां से जुड़ जाएंगे। इंस्टाग्राम आईडी पे जुड़ने का क्या बेनिफिट है, तो इंस्टाग्राम आईडी पे जुड़ने का बेनिफिट ये है कि आप जब वहाँ पे जुड़ेंगे इंस्टाग्राम आईडी पे तो आपको बहुत सारे रील्स मिलेंगे, 30 सेकेंड, 40 सेकेंड, 50 सेकेंड, 1 मिनट का रील मिलेंगे। जितने भी यहाँ पे स्टडी हो रहा है उसको डाला गया है, जैसे कि एक एक टॉपिक के रूप में आपको डाला गया है, आपका रिवीजन हो जाएगा। जैसे ऑक्सीडेशन मैंने पढ़ाया था कि ऑक्सीडेशन क्या होता है, उसका मैंने एक रील डाल दिया, उसका एक रील में एग्जाम्पल डाल दिया, इस तरह के। तो आप लोग इंस्टा आईडी से जरूर जुड़िए और वहाँ पे अपना रिवीजन कीजिए, काफ़ी हेल्पफुल होगा स्टूडेंट्स, मेरी बात मानिए, काफ़ी हेल्पफुल होगा यदि आप रील के द्वारा आप पढ़ सकते हैं। ठीक है, ये रिएक्शन मैंने बताया तो मैंने बताऊंगा कि मेटल एसिड, सॉल्ट और हाइड्रोजन गैस निकालते हैं और एक रील के रूप में आप सरकार लेंगे, रिवीजन भी हो जाएगा। वहाँ जुड़ जाइए। पीडीएफ नोट्स के लिए आपको क्या करना है, मैं जितने भी चीज़ें पढ़ा रहा हूँ सारे जो हैंड रिटन नोट्स मेरे पास है, मैं टेलीग्राम ग्रुप में शेयर करूंगा। तो सेम चीज़ यहाँ पे साइंस संदीप सर्च करेंगे टेलीग्राम ग्रुप में, तो वहाँ से आप क्या कर सकते हैं, टेलीग्राम ग्रुप में आप पीडीएफ ले सकते हैं, अपना नोट्स प्रिपेयर कर सकते हैं। और मेरे से बात करना है तो व्हाट्सअप नंबर ले लीजिए 9262301769, मेरे से बात कर सकते हैं। चलिए यहीं पे एंड करते हैं। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।